الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا بالقاسم المعلم. اللهم صل على محمد. اللهم لعن أفضل الظالمة ظلم أخت محمد وآل محمد وآخر الثواب على له ذلك. اللهم لعن أصحاب التي حاربت الحسين مشايات وطايات وطابات على قتله. اللهم انهم جميعا ثم ما بعده فقد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتمون الحق وانتم تعلمون. میں نے جس آیت کی تلاوت کی ہے قرآن پاک میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 43 آیت اندر کوشش ہماری یہی رہے گی کہ جتنی دیر کی آپ کے سامنے عرض کروں یا فرمان خدا ہو یا حکم خدا ہو یا ارشاد اہل بیت. مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنی رائے اپنی خیال اپنی بات کا نام ہماری رائے کا نام دین نہیں ہے. اور دوسرے یہ ہے کہ آدمی کو بچنے کا کوئی راستہ ملنے بھی نہ پائے. مسئلہ یہ کہ روایت پڑھیں گے تو آدمی کہے گا صاحب ضعیف ہے اس کو کیسے مان لیں. مگر اگر رائے اگر آئے سے انکار کر رہا ہے تو اپنا ٹھکانہ خود ڈھونڈے بھائی. چونکہ ہوتا یہ ہے کہ اگر سب کے سب قرآن کا کہنا مان لیتے تو آج سب کا دین ایک ہوتا بھائی. اگر مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ شیطان منوانے نہیں دیتا جہاں ہم جا رہے ہیں وہاں تم کو بھی لے چلیں گے. چاہے قرآن کی آیت پڑھیے یا اہل بیت کا فرمان پڑھیے مگر کریں گے وہی کہ جو ان کی سمجھ میں آئے گا. آئیے دلیل ساتھ لے کر تو مسئلہ یہ ہے کہ کریں گے وہی کہ جو ان کی سمجھ میں آئے گا. میرا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ جو قرآن کا حکم ہے وہ حرف آخر ہے بھائی. ہم یہ کب کہتے ہیں کہ آپ میری مانیے میرا رائے یہ ہے یعنی میری رائے یہ ہے میری مرضی یہ ہو میرا خیال یہ ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جو اللہ نے فرما دیا وہ حرف آخر ہے جو نبی نے فرما دیا بس کو مان لینا چاہیے. میں جبھی تو نبی اور اللہ یعنی اسی وقت کو وہ نبی اور اللہ کا ماننے والا ہوگا کہ جو نبی کو بھی مانے نبی کی بھی مانے اللہ کو بھی مانے اللہ کی بھی مانے قرآن کو بھی مانے قرآن کی بھی مانے. مگر ہوتا یہ ہے کہ یہاں کو ماننا ہے کی کو مانتے ہی نہیں. اور بنجر زمین پر نہ قرآن اثر کرتا ہے نہ معصوم کا کلام. کیونکہ جب زمین ہی بنجر ہے تو اسے کیا قبول کرے گی. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اہل بیت اطہار کی بلا سبحان اللہ ہر عبادت کی روح جو ہے وہ اہل بیت اطہار کی محبت ہے سرکار علی المومنین کی بلا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو نمازیں آدمی پڑھے وہ مردہ نہ ہونے پائے. مردی یعنی جو مردہ شے ہوتی ہے وہی تو سڑتی ہے کلتی ہے جب تک جس میں روح رہے گی کوئی پریشانی نہیں رہتی. تو مسئلہ یہ ہے کہ نماز پڑھی اگر علی کی ولا نہیں ہے تو مردہ ہے. روزہ رکھا اگر علی ولی اللہ کا قائل نہیں تو مردہ ہے. حج کیا اگر علی ولی اللہ کا قائل نہیں تو مردہ ہے. اب یہ حشر کا ہنگام ہوگا لوگ پڑے ہوں گے یہ وہ لوگ سوال کریں گے کہ جس دن میں علی نہ بستے ہوں انہیں کا معبود میں نے نماز پڑھی یہ روزہ رکھا یہ حج کیا اللہ نے کہا کہ یہ تم سے کس نے کہا تھا بھائی یہ تم ساری چیزیں مردہ لے آؤ یہ تو باس مار رہا ہے. حکم قرآن
खिलाफ है। मैंने आयत क्या पढ़ी कि वला तंबसुल हक का बिल बातिल, देखो हक को बातिल से न मिलाओ। तो सबका फर्ज है जिसका ईमान कुरान पर है, सारी बातें मशदी का नहीं, हक को बातिल से न मिलाओ और न ही हक को छुपाओ, न मिलाओ न छुपाओ। तो जो हक है वो बयान कर देना चाहिए भाई। उनका साहब ऐसी मजलिस हो तो आप क्या चाहते हैं भाई, यानी हक ना बयान किया जाए, सुभान अल्लाह, ऐसा बयान हो तो सवाल ये पैदा होता है कि जैसा हुक्म दिया है कुरान ने वो हमको मान लेना चाहिए, जो नबी का फरमान है उस पर हमारा ईमान होना चाहिए भाई। तो कुरान का हुक्म तो यही है कि हक को बातिल से ना मिलाओ। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि बातिल को हक से ना मिलाओ, हुक्म कुरान ये है कि वला तंबसुल हक का बिल बातिल। अगर निदाज में जल्दी हो अभी कुरान लाए, मिनट नहीं लगेगा, हम आपको दिखा देंगे। वला तंबसुल हक का बिल बातिल, हक को बातिल से ना मिलाओ, सुभान अल्लाह। ये थोड़ी कहा कि बातिल को हक से ना मिलाओ, यानी हक को बातिल से ना मिलाओ। इसका मकसद ये होता है कि इस बीमारी वाले कुछ लोग हैं भाई, यानी हक को बातिल से मिलाते हैं। क्या मकसद मिलाने का, क्या मकसद होता है उनका साहब? सारे मुसलमान सबके सब बराबर, अरे कमाल है, जिसके कलमे में अली वलीउल्लाह है वही तो हक पर है। कुरान उठवा लीजिए भाई, जब मैंने ये कहा था कि परवरदिगार ऐसी नहीं ऐसी आयतें भेजना, हमको मजलिस से पढ़ना है, ऐसा तो नहीं है, ऐसा तो नहीं है, जैसी उसकी मर्जी हो भाई। आज हमसे ये कहते हैं कि आप ऐसी तकरीरें क्यों करते हैं, अल्लाह से कोई नहीं कहता कि ऐसी आयतें तूने नाजिल क्यों की, कि जो बाप से मशदी पढ़े सलावत। मसला यह है कि जो हुक्म कुरान है वो हरफ आखिर। आज हमारा काम बताना है, मनमाना नहीं। जिसको हजार मरतबा बरस हो वो अली की विलायत का कायल हो, जिसको हजार मरतबा बरस हो वो मातम हुसैन का कायल हो। हम ये कहते ही नहीं कि सब के सब हुसैनी हो जाएं भाई, सब के सब अली अल-मौलूदा कहने लगे, ये तो हो ही नहीं सकता। क्योंकि मसला यह है कि जहन्नम जो अल्लाह ने खल्क की है वो कोई बेकार थोड़ी है। होता क्या है भाई, अगर सरकार अमीर अल-मोमिनीन की विलायत का कायल है तब तो जन्नत का दार है भाई, और अगर अली की विलायती पर बहस कर रहा है तो काहे कशिया भाई। सलावत और मोहम्मद आज हमने कलमे में अली अल-वलीउल्लाह कहा, नमाज में इकरार किया अली की विलायत का, अजान में इकरार किया अली की विलायत का, हर सांस हर लम्हा हर सेकंड सरकार अमीर अल-मोमिनीन की विलायत बयान करते रहे। तो सवाल ये पैदा होता है उनका साहब, ये जो अजान में अली वलीउल्लाह कह रहे हैं, ये अजान का जूस कब है भाई? अब देखिए मैं कहां लेके चल रहा हूं, हमारी बात का जवाब चाहिए भाई। उनका साहब ये अजान में जो आप अली की विलायत का तस्करा कर रहे हैं तो ये तो अजान का जूस है नहीं। मैं आपसे ऐसा सवाल कर रहा हूं कि अगर हाँ कहेंगे तब भी हमारे लिए बेहतर और नहीं कहेंगे तब भी हमारे हक में बेहतर, ऐसी बात है। मैंने कहा जी हाँ, हमको आप ये बताइए कि जो अजान आप दे रहे हैं इसका ताल्लुक ईमान से है या नहीं, यस या नो का जवाब दीजिए। अगर ये कह रहे हैं कि अजान का ताल्लुक ईमान से नहीं है, यानी अजान जो है वो ईमान का जुज नहीं है, तो जिसका ताल्लुक ईमानी से ना हो तो क्यों अपना टाइम बर्बाद कर रहे हैं भाई? और अगर ये कह रहे हैं कि अजान जो है वो ईमान का जुज है, बस यही तो कहलवाना मकसूद है, सुभान अल्लाह, कि अजान जो है वो ईमान का जुज है। जैसे मिसाल के तौर पर मेरा हाथ ये काट कर अलग रखा जाए तो क्या हाथ से पूछा जाएगा कि तुम बाकी मशदी के जुज हो? वो तो जुज है भाई, कुल से पूछा जाएगा, यानी हमसे पूछा जाएगा साहब ये आपका जुज है कि नहीं, मेरा काम कान का कोई अलग रखे तो क्या काम से पूछा जाएगा? नहीं कहीं काम तो जुज है, हम है कुल, तो हमसे पूछा जाएगा कि ये आपका जुज है कि नहीं। तो हमेशा कुल से पूछा जाता है कि तुम आपका जुज है कि नहीं, सुभान अल्लाह। तो इसका मकसद ये होता है कि अजान जो है वो ईमान का जुज है, नमाज ईमान का जुज, रोजा ईमान का जुज, और नबी खंदक पे क्या फरमा रहे हैं अली के लिए, ये है कुल ईमान, सुभान अल्लाह। अब
अली से पूछिए कि ये अजान आपका जुज है कि नहीं, नमाज आपका जुज है कि नहीं। सरकार की विलायत की बयान की, कुछ लोगों ने मुंह को चुका लिया, तो सवाल ये पैदा होता है कि मुंह को चुकाना, मुंह को बनाना, इसमें मेरा कमाल थोड़ी है। सरकार अमीर अल मोमिनीन की विलायत सबके लिए नहीं है, तवज्जो। नमाज तो गैर हलाली पढ़ सकता है, अली अल बलीउल्लाह कहने के लिए ये तो अल्लाह का शुक्र आप भेजिए कि आपके दिल जो है वो मुनव्वर है अली की विलायत से। हर दिल में अली की विलायत थोड़ी बसती है, हर आदमी अली वलीउल्लाह का कायल नहीं होता, हर आदमी सरकार अमीर मोमिनीन की हिमायत नहीं करता, हर आदमी मातम हुसैन का कायल नहीं हो सकता। होता यह है कि हम पर तरह तरह की बातें के साथ इतना बड़ा मजमा मिलता है, कुछ आप ख्याल नहीं करते, कुछ गौर नहीं करते। अरे हमको कि कहीं बड़ा मजमा मिले, मगर सबसे बड़े नबी को सबसे बड़ा मजमा कहाँ मिला? सबसे बड़े नबी को जो सबसे बड़ा मजमा मिला है वो मिला है कदीर में। सुभान अल्लाह। एक होती है तमीम, एक होता है खुलासा, है कि नहीं? तो नबी ने जो बात कहाँ से शुरू की, मैदान गदीर में नबी ने फरमाया कि अल्लाहु मौलाया, अल्लाह मेरा मौला है। तो क्या कहने के लिए नबी क्या कह रहे थे? सुभान अल्लाह। नबी ने बात कहां से शुरू की कि अल्लाहु मौलाया, अल्लाह मेरा मौला है, और मैं मुसलमानों का नहीं, मैं मोमिनीन का मौला हूँ। पढ़े जाओ कलमा, नबी तुम्हारे है ही नहीं। नबी तो कह रहे हैं कि मैं मोमिनीन का मौला हूँ, ये कब कहा कि मैं मुसलमान का मौला हूँ? ये तो कहा नहीं। तो कमाल है, सबसे बड़े नबी सबके नहीं हुए, और यहाँ दो किताबें पढ़ने का कहा, उनका देखिए साहब मौलाना सबके हैं साहब। तो सुभान अल्लाह। उसके बाद एक नारा ये कि सारे के सारे मुसलमान हमारे भाई, तो मैंने कहा आप क्यों होंगे हमारे नहीं? तो मसला यह है कि जिसके भाई के लिए हुक्म कुरान है वो हमें मानना चाहिए, हमें आपकी बात थोड़ी मानना है। जो कुरान का फैसला है वो हल्के आप मेरे भाई, आज भाई भाई के लिए तो साहब कलमा पढ़ा तो क्या भाई नहीं हुए? तो मैंने कहा आप क्यों होंगे हमारे नहीं भाई। अब सवाल ये पैदा होता है भाई के लिए हुक्म कुरान क्या है? भाई के लिए हुक्म कुरान क्या है? हम पढ़ रहे हैं आयत, आप राय दे रहे हैं अपनी। सुभान अल्लाह। यानी हम दे रहे हैं सोना, आप दिए करें पीतल, बस आप सारे के सारे मुसलमान। मैंने कैसा नहीं, कुरान में जहां भाई भाई का तस्करा है तो कैसे किया अल्लाह ने? सूरह हिजाब के अंदर है, सूरह नंबर 33 हवाला देकर, हवाले कर दिया मैंने, जाकर उसको देखिएगा भाई, है कि नहीं ऐसा भाई? भाई भाई का जहां जिक्र है कुरान में, तो अल्लाह ने क्या फरमाया? इन्नमल मोमिनूना इख्वा, एक मोमिन दूसरे मोमिन का भाई। सुभान अल्लाह। अल्लाह कह रहा है मोमिन मोमिन भाई, मुल्ला कह रहा है मुस्लिम मुस्लिम भाई, यानी वो अपनी कह रहा है अपनी उड़ा रहे। पूरा दीन जो है वो सरकार अमीर मोमिनीन की बिला पर है। हमारी बात भी तस्वीर जब्त हो रही है, तो मोबाइल की शक्ल में,
मगर कोई ऐसा है कि जो पर्दे गैब से देख भी रहा है, सबके चेहरे भी और सबके दिल भी, जो पढ़ रहा है मेरे जज की विलायत, किसका दिल अंदर से कितना खुश होगा। होता क्या है भाई, हम सबके चेहरे ही देख सकते हैं, दिल की हालत से थोड़ी बात की, मगर जो पर्दे गैब में है उनको सबके दिल की हालत की भी खबर है। आदमी को इख्तियार है, जो हुक्म कुरान है वो माने, ये अपने ख्याल का चाहिए भाई। तो हमने तो ये देखा कि एक ने अपना ख्याल जाहिर किया था अल्लाह के हुक्म के ऊपर, जब अल्लाह ने आदम का पुतला बनाया और कहा कि जब इसमें रूह फूंके तो तुम सब के सब सजदा करना, तो हुक्म कुरान क्या है, फसज तो इल्ला इब्लीस, सब ने सजदा किया इल्ला इल्ला इब्लीस। थोड़ा आपको भी बोलना पड़े, खाली हमी थोड़ी बोले, इल्ला इब्लीस, सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। सुभान अल्लाह, ये बात काबिले गौर है। आप किसी को नमाज पढ़ते देखें, कहें कि साहब ये मुसलमान है, नमाज पढ़ने का मुसलमान नहीं थी क्या भाई, अल्लाह को मानना है मुसलमान नहीं है। सुभान अल्लाह, कुदरत ने इसका फैसला पहली मंजिल पर कर दिया कि खाली अगर कोई हमको मान रहा है और मेरे आगे सर झुका रहा है तो हम उसका फैसला कुरान में किए देते हैं भाई। इब्लीस भी अल्लाह को एक मानता था, झगड़ा तौहीद पर थोड़ी था, इब्लीस का जो झगड़ा हुआ वो तौहीद पर नहीं हुआ, उन्होंने कहा नहीं मैं तुझे एक मानूंगा और तेरे आगे सर भी झुकाऊंगा। तो इब्लीस अल्लाह को एक भी मान रहा था, अल्लाह के आगे सर भी झुका रहा था, मगर खाली सिर्फ और सिर्फ आदम की खिलाफत से इंकार किया। तो आदम है मखलूक, अल्लाह है खालिक, कमाल है। मैं कहूंगा परवरदिगार तेरे आगे तो सर झुका ही रहा था, अगर मखलूक का एहतराम नहीं किया तो क्या बात है भाई, आगे चाहिए ना मन, यही तो बताना मकसूद है कि खाली हमको मानने से काम नहीं चलेगा, खाली मेरे आगे सर झुकाने से काम नहीं चलेगा, बल्कि हम जिसको मनवाए उसको भी मानना होगा, है कि नहीं, आइए मानना, हम जिसको मनवाए उसको भी मानना होगा। सुभान अल्लाह, हम जिसको मनवाए उसको भी मानना होगा। तो आदम की खिलाफत से इब्लीस ने इनकार किया। आप किसी को नमाज पढ़ते देखें, कहने साहब ये मुसलमान है, मगर अल्लाह ने क्या फरमाया कुरान में इब्लीस के लिए, क्या उसको मुसलमान कहा कि जो अल्लाह के आगे सब झुका रहा था, अल्लाह की तौहीद का कायल था, आदम की खिलाफत से इनकार किया, हुक्म कुरान क्या है, अब आप वस्तक बना बकाना मिनल काफरीन, अब कहिए भाई क्या रहा है भाई। सुभान अल्लाह, कहने वाला तो खालिक है कि ये तो काफरों में से था ही। सुभान अल्लाह, इसका मतलब कुफ्र की एक पहचान अल्लाह ने ये भी बताई है कि जो मुझको माने मेरे आगे सर झुकाए, अगर मैं जिसको मनवाऊं उसको ना माने वो है काफिर। सलावात, यानी मैं जिसको मनवाऊं अगर उसको नहीं मान रहा है तो ये काफिर है। निगाह रब्बुल इज्जत ने अबा वस्तक बरा पकाना मिन काफिर, वो तो काफिरों में से था ही। सीगा सीगा माजी है, यानी काफिर हो नहीं गया, वो काफिरों में से था ही, वो तो काफिरों में से था ही। इसका मतलब क्या होता है, देखिए मैं कहां लेकर चल रहा हूँ। सुभान अल्लाह, वो तो काफिरों में से था ही, इसका मकसद ये होता है कि पुराने काफिरों का कुफ्र उस वक्त जाहिर होता है कि जब खलीफतुल्लाह की खिलाफत का ऐलान होता है। कोई भी काफिर हो कहीं भी हो जाहिर तो हो ही जाएगा। सुभान अल्लाह, अली के फजाइल छेड़ दीजिए, पता चल जाएगा भाई किधर का है किधर नहीं भाई, बाप का नाम मालूम करने की जरूरत ही नहीं है। सलावा अगर अली अल्लाह को कबूल कर रहा है, अगर फजाइल सुनकर दिल उसका शाद हो रहा है,
इसका मकसद यह है कि मामला ठीक ठाक है भाई। सुभान अल्लाह। आप कैसे कह रहे हैं? मैंने कहा मैं नहीं कह रहा हूँ, हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम। हजरत ने फरमाया कि जब तुम अपने दिल में हम अहले बैत की विलायत की ठंडक महसूस करना, तो क्या करना? यानी बिल्कुल सही फरमाया कि अपनी माँ के हक में दुआ करना। देखिए कलाम एक है, तवज्जो, कलाम तो इमाम का एक ही है, मगर इमाम कुछ कहेगा, एक ही बात पे सब कुछ बातें कह दी। सुभान अल्लाह। इमाम ने क्या फरमाया कि जब तुम हम अहले बैत की विला की ठंडक अपने दिल में महसूस करना तो अपनी माँ के हक में दुआ करना, और अगर अगर सुनने के बाद बर्दाश्त नहीं हो रहा है तो फिर बतुआ करना। जो नबी का फरमान है वो हर प्यार से, जो अहले बैत का हुक्म है वो हर प्यार। कहने को सारे मुसलमान है भाई कि नमाज पढ़ रहे हैं मगर अहले बैत की वजह से दूर। इबलीस से तो बड़ी मेहनत थी, उनका कहा ऐसा है कि न हम खाना खाने देंगे न रोजा होने देंगे, खाना भी नहीं खाने देंगे और रोजा भी नहीं होने देंगे। उन्हें का क्या मतलब? इसका मकसद ये होता है कि खाना ना खाने का नाम रोजा थोड़ी है। खाना भी नहीं खाने दिया, रोजा भी नहीं होने दिया। मैंने कहा साहब रोजा कैसे नहीं होने दिया? अरे मैंने कहा सामने की बात है, रोजा इफ्तार का हुक्म कुरान ने बताया है कि कब इफ्तार करना चाहिए भाई। हुक्म किसका है? उन्होंने कहा अल्लाह का, तो अल्लाह ही बताएगा कब से कब तक रोजा रखो। या काली साहब बताएंगे, मुफ्ती बताएंगे, हाफिज बताएंगे, नहीं अल्लाह बताएगा। तो इब्लीस ने कहा ठीक, खाना भी नहीं खाने देंगे रोजा भी नहीं होने देंगे। क्या मतलब? खाना भी नहीं खाने दिया, रोजा भी नहीं हुआ। उन्होंने कहा जी हाँ। तो सवाल ये पैदा होता है तो रोजा कैसे नहीं होने देगा? उन्होंने कहा ठीक है एक काम करेंगे हम, चूंकि कुरान का हुक्म यही है सूरह बकरा में कि जब रात हो जाए तब रोजा स्टार्ट हो, तो तारे जो है वो रात को निकलते हैं दिन में नहीं। इब्लीस ने कहा कि ठीक हम रात होने ही नहीं देंगे, बेफोर रोजा पिलवा देंगे। रोजा पिलवा के देंगे बल्कि फाका तोड़वा देंगे। ये सही है, वहां तो रोजा है ही नहीं, रोजा तो उसी वक्त होगा कि जब पूरी रात हो जाए, है कि नहीं? रात और रात ये है कि जब तारे निकल आए। अब रही बात नमाज की, उसने कहा कि ठीक है नमाज पढ़वाएंगे मगर नमाज होने नहीं देंगे। बस आप क्या मतलब? नमाज पढ़वाएंगे और नमाज होने नहीं देंगे। मैंने कहा जी हाँ। कहने लगे आप कैसे कह रहे हैं? तो जब सलवार पढ़ेंगे तभी बताएंगे आपको। क्या मतलब? समझे नहीं। मैंने कहा नमाज पढ़ने के लिए क्या क्या जरूरी है भाई? उनका साहब वुजू हो, जगह पाक हो, तरफ सही हो। मैंने कहा और? उनका साहब ऐसा है कि चेहरा जो है वो काबे की तरफ हो, चेहरा जो है वो काबे की तरफ हो, सारी चीजें सही है, करत भी है और वुजू भी है और पाक जना भी है, सब कुछ है, मगर चेहरा जो है वो काबे की तरफ। तो मैंने कहा ये कब तक रहना चाहिए? जब तक नमाज तमाम ना हो जाए। अगर दरमियान है नमाज, क्या मतलब? यानी अगर चेहरा घूम गया तो नमाज बातिल हो ही क्या? नहीं नमाज हो ही नहीं सकती भाई। तो अगर ठीक है पूरी नमाज हम पढ़ लेंगे पूरी, मगर आखिर में एक काम ऐसा कर देंगे जहाँ पर नमाज हो ही नहीं सकती। सुभान अल्लाह। जब नबी को सलाम करते हैं तो कैसे करते हैं? सलाम अलैकुम। जैसे ही नबी को सलाम किया कि चेहरा फिरा, चेहरा फिरा नहीं कि नमाज गई नहीं। मसला यह है कि न रोजा हो सकता है और न ही नमाज हो सकती है।
क्योंकि अक्ल मारी जाती है। असली शय जो है पहले बैठे अकार की विला। अगर काश के समझ देते कि नबी जिसको मनवाए हमें उसे मान लेना चाहिए, अल्लाह जो हुक्म दे वो हमें मान लेना चाहिए भाई। मगर आज आदमी को अख्तियार है कि जो चाहे करे भाई, बताना अपना काम है, मनवाना अपना काम नहीं। एक जमाना था कि जिसमें सुन्नियों में शिया ढूंढना पड़ते थे, अब ये शियों में शिया ढूंढना पड़ रहे हैं। कह रहे शिया भी कह रहे हैं, अली की बजाय बाहर भी कर रहे हैं। बात हमसे ऐसी बातें कि आपको ऐसी तकरीर ऐसा बयान, मैंने कहा ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि हुक्म कुरान यही है कि हक को बातिल से ना मिलाओ, वला तंगसुल हक्का बिल बातिल, हक को बातिल से ना मिलाओ। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये मिलाते कैसे हैं भाई, हक को बातिल से कैसे मिलाते, सामने की बात है भाई। अब ये हक क्या है, ये उम्मत बताएगी या रसूल बरहक बताएंगे, कौन बताएगा? हक की पहचान कौन बता सकता है? हक की पहचान नबी अकरम बताएंगे। नबी तो इल्म का शहर है, नबी से बेहतर कौन बताएगा कि हक क्या है? तो आइए नबी की जोड़ी पर चलते हैं और पैगंबर के आगे हाथ जोड़ते हैं, या रसूलुल्लाह आप फरमाएं कि हक की पहचान क्या है। तो जब मैंने नबी से पूछा तो हुजूर ने फरमाया कि परवरदिगार हक को तो उधर मोड़ दे जिस तरफ अली मुड़े। इसका मकसद ये होता है कि अगर हक को हक रहना है तो अली के पीछे रहेगा, जो अली के पीछे है वही तो हक है। आपने गौर नहीं फरमाया, जो अली के पीछे है वही हक है। अब वो तो बात बिल्कुल खत्म हो गई, खत्म ही हो गई कि जो ये कह रहा है माद अल्लाह अली ये खुदा के पीछे नमाज पढ़ी। अरे कमाल है, जो हक के आगे आ गया वो तो खुद ही बाकी रहे। बल्कि हदीस तो यही है कि हक को उधर मोड़ जिस तरफ अली मुड़े। सुभान अल्लाह, असमें ये मारिफत की दुनिया ही अलग है। हर आदमी अहले बैत और खाल की गिला का कायल नहीं हो सकता, हर आदमी मातम हुसैन का कायल नहीं हो सकता। होता क्या होते हम हैं, परेशान ये होने लगते हैं भाई, रोहमिया रहे तकलीफ उनको हो रही भाई, तो कसाब इतना रोना कहां तक रोइएगा भाई। एक कमाल है, अरे हम कितने ही रोए मगर रोने का हक थोड़ी अदा कर सकते हैं। हम तो ये समझते हैं, तवज्जो, जुमला दे रहा हूं मैं आपको, कि अगर चूटी के सर के बराबर भी शियत है, अगर चूटी के सर के बराबर भी शियत है तो उसके खून पर गदीर भी कर्ज है, कर्बला भी कर्ज है। करबला इसी का नाम तो इस्लाम है। इस्लाम नाम ही अली और हुसैन का है, इसके अलावा ही क्या इस्लाम है? या सरकार अमीर अल-मोमिनीन की एक सरपत जो नबी ने फरमाया खंदक में कि या अली आपकी एक सरपत जो है वो सकलैन की इबादत से क्या है, अफजल है। नबी ने ये नहीं कहा कि बराबर है, कहां बैठे हैं? सुभान अल्लाह, नबी की हदीस क्या अफजल अंबिया का इरशाद आली है। आज इतना सा मौलवी जो चूटी के सर के बराबर भी नहीं है, हमने मजलिसे हुसैन की मातम हुसैन किया उस पर मुंह बनाने लगे भाई, कोई चीज मिलती नहीं लेकर नमाज पर चले आते हैं भाई, और उनको ये पता ही नहीं कि नमाज रोजा दीन ये बचाया किसने। कमाल तो ये है कि नमाज यानी जो बची है उसके पीछे जान दिए पड़े हैं और जिसने बचाई है। एक आदमी पूरा डूब गया था, पूरा दरिया में पूरा डूब गया था, इतने इतने तो खाली बाल दिखाई दे रहे थे, पकड़ इतने इतने तो बाल। एक आदमी दूसरा आया और आने के बाद उसको जो पकड़ कर दी उसको निकाल दिया भाई, निकाल कर खिला ले आया। जब वो होश में आया जिसको देखिए कह रहा है भैया खूब बचे, भैया खूब बचे, भैया खूब बचे, जिसने बचाया था वो सामने खड़ा है। ये पागल नहीं होगा, पागल पर है भाई। सुभान अल्लाह, जिसने बचाया उसकी
तारीफ करना चाहिए कि आपको बचाया। बनकर सलमान नियत बनकर बहलोल शरीयत बनकर अली के छोटे से छोटे दुश्मन को लेकर अली के बड़े से बड़े बगैरा दुश्मन पे लानत भेज। बड़ा फरामोश है सुभान अल्लाह। जब अल्लाह को नहीं मानते तो इमाम हुसैन को क्या मानेंगे? उन्हें क्या मतलब? जब इस दुनिया में आदमी आता है कभी गौर किया इस पर? ना नमाज पढ़ी, ना कलमा पढ़ा, ना तौहीद का इकरार किया। अल्लाह ने आंखें भी दी, दिल भी दिया, दिमाग भी दिया, कान भी दिए, हाथ भी दिए, पैर भी दिए, बगैर कुछ किए हुए आप नकाह से मजदूर लेकर आए। अगर काम ना करे तो कौन मजदूरी देगा भाई? तो यहाँ मजदूरी देते हैं काम करने के बाद, मगर अल्लाह ने सब कुछ ऐसे ही दे दिया, आंखें दी फ्री में। गुर्दा क्या मतलब? उनका था गुर्दा जो है वो 2.5 लाख का एक मिलता है, 2 गुर्दे दिए, 5 लाख में फ्री में। कुछ नहीं किया, सब कुछ ऐसे ही नहीं दिया। तो जब उसके नहीं है तो इनके क्या होंगे? आदमी कभी गौर तो करे। यानी सरकार ऐसे ही तो शहादा की अजमत अल्लाह ने बताया, आप इनसे बताइए क्या मकसद भाई? नमाज शब उनका साहब ऐसा है कि बहुत से लोग इतने ऐसे हैं कि जो नमाज शब के पाबंद होंगे, नमाज शब पढ़ने से चेहरा नूरानी होता है, जेब भी ठीक ठाक रहती है, सेहत भी ठीक ठाक रहती है। ज़ियारत आशूरा पढ़ने से एक वक्त ऐसा आता है कि जो कहेगा वो होगा, जो बोलेगा वो हो जाएगा, जो सोचेगा वो हो जाएगा। उनका साहब ज़ियारत आशूरा में क्या है? मैंने कहा सिवाय तबर्रे के और क्या है भाई? इसका मतलब अल्लाह उसी की सुनता है कि जो तबर्रा पढ़ता है। हमको दुआएं बताई, उन्हें कहा ये पढ़िए तो ये फायदा होगा, और ये पढ़िए तो ये फायदा होगा, और ये पढ़िए तो ये होगा, और ये पढ़िए तो ये होगा। आप इंसाफ से बताइए कि अल्लाह के पास किस चीज की कमी है? वो तो कादर मुतलक है, जो चाहे वो करे भाई, दिन को रात, रात को दिन करता है। अल्लाह हर शय से बेनियाज, वो गनी भी है, मुगनी भी है, सुभान अल्लाह। उसे कुछ चाहिए नहीं, मगर इंसाफ से बताइए। आज हमसे कहते हैं उनका साहब इतनी सलवातें पढ़िए तो ये होगा, तो हम सलवात पढ़े, नमाज पढ़े, अपने ही पढ़ते हैं, रोजा रखे अपनी जात के लिए करते हैं, रोजा रखा अपनी जात के लिए, हज किया अपनी जात के लिए कि माल में इजाफा हो, नमाज पढ़ी उनका चेहरा बारौना हो, रोजा रखा उनका साहब अल्लाह राजी रहे, सुभान अल्लाह। आप इंसाफ से बताइए, अगर अल्लाह कोई अमल करे तो अल्लाह को क्या चाहिए भाई? और अल्लाह अजरूब कुरान सिर्फ दो ही अमल में शरीक है, तीसरा कोई अमल है इसके पास? मैंने कहा था अजरूब कुरान, मैंने कहा जी हाँ, अजरूब कुरान दो ही अमल है कि जिस अमल में अल्लाह शरीक है। एक तो अल्लाह सूरह इहज़ाब में ये फरमा रहा है, सूरह नंबर 33 में, कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु, अल्लाह और उसके मलाइका सलवात भेजते हैं अहले बैत के आधार पर। तो अब आप इंसाफ से बताइए कि अल्लाह जो सलवात पढ़ रहा है तो अल्लाह को क्या चाहिए? इसका मकसद ये होता है कि अल्लाह ये बताना चाह रहा है कि निगाह रब्बुल इज्जत में मेरी निगाह में अहले बैत वो है कि मैं कादिर होने के बाद तो सलवात पढ़ रहा हूँ, इनकी हम्द सला कर रहा हूँ, इनकी तारीफ कर रहा हूँ। तो ये बताना मकसूद था कि जब मैं कादिर होने के बाद ये कर रहा हूँ तो तुम तो मजबूर हो। ये इनकी अजमत बताने के लिए, और यही है आज एक आवाज ये भी बुलंद होती है कि जनाब अगर बहुत बड़े शिया हैं तो पूरे गुलाम हुसैन पर चल का कमरा पढ़े, बाटे नाले पर चल का कमरा पढ़े, शायद उन्हीं ने कुरान पढ़े ही नहीं। उनका साहब कुरान में कभी तस्करा? मैंने कहा जी हाँ, हर कुछ को, हर कुछ को कर भाई। उन्होंने कहा ये आप कैसे कह रहे हैं? सुभान अल्लाह। मिसाल के तौर पर सामने की बात है, मैं ये कहूँ कि साहब जिनको अल्लाह ने दौलत दी है वो आए हैं, आने के बाद गर्मी के जमाने में कुछ पंखे बांटना चाहते हैं, मगर ये है कि वो कश्मीरी महल जाओ, गर्दा हो, हसनपुरिया हो, या समागम मैदान, 4-5 महलों के नाम लें, चतुरियागंज, महाज, तो वो वहीं के लोग खुश होंगे। और अगर मैं ये कहूँ उनकी तरफ से ऐलान हो कि साहब पूरे लखनऊ में बांटेंगे पंखे, मोमिनी ने कराम को
ऐसी तफसील करेंगे तो इंदिरा नगर थी, गोमती नगर थी, विकास नगर थी, शाहगंज थी, नहार थी, बजागा थी, सारे सब कसम महल्ले आ जाएंगे उसमें। महल्ले नाम गिनाने की जरूरत ही नहीं बनी, जब लखनऊ कह दिया तो सारे महल्ले तो आए है कि नहीं। तो ये कहते हाँ बात साफ कहते हैं, सही फरमा रहे हैं, जब लखनऊ कह दिया तो सारे महल्ले खुद ही आ गए। आज जो लोग हमसे कहते हैं जनाब इतने बड़े अगर कबर रहा है तो बोलो ना हुसैन कहते हैं काटे नाले से चलकर कबर रहा है, शायद उन्होंने कुरान पढ़ाई है। मैंने कहा क्या मतलब, मैंने कहा कुरान का क्या हुक्म है भाई, क्यों कुरान की मुखालफत कर रहे हैं? अरे उन्होंने कहा क्या मतलब, हमको तो नहीं पता। तो मैंने कहा जब पता नहीं तो बोल क्यों रहे भाई, पता भी नहीं बोलते भी चले आ रहे। सुभान अल्लाह, उन्होंने कहा क्या, मैंने कहा कुरान में हर शय का जिक्र है, पाटे नाले का भी, चिपबंदी का भी। उन्होंने कहा ऐसी बात है? मैंने कहा जी हाँ, अल्लाह ने कुरान में क्या फरमाया, सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 56, इन्नल लज़ीना युज़ून अल्लाह व रसूलहु लअन्नहुम अल्लाह फिद दुनिया वल आखरा, जो लोग अल्लाह और उसके नबी को अज़ियत देते हैं, जो जहाँ का हो, जिस रंग का हो, जिस महल्ले का हो, जिस शहर का हो, जिस गांव का हो, यानी अपना हो या पराया, इससे मतलब नहीं, जो लोग अल्लाह और उसके नबी को अजियत देते हैं, यही फिक्रा है कुरान में। ना हो तो हम जबान लगाने के लिए तैयार हैं कि लअन्नहुमुल्लाह हो फिर दुनिया वल आखरा, अल्लाह उन पर लानत करता है दुनिया में भी और आखरत में भी। तो ये पाटा नाला दुनिया में है कि नहीं, उनका ठिकाना जहन्नम है। जो भी झुटलाए, कहीं पर झुटलाए, किसी वक्त झुटलाए, किसी जमीन पर, इससे बाहर छोड़ी आप बस बात को तमाम किया। इसमें कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जो मजनू में करबला की ज्यारत से मुशर्रफ हो चुके हैं। सुभान अल्लाह, आप जाए और जाने के बाद अपनी आंखों को देखें, अपनी आंखों से खुद देखें भाई। हम तो ये समझते हैं जिस दिल में हुसैन और अली ना बसते हों वो तो जमीन पर मकान बनवाना तो छोड़ी थी। जब आप सैयद शोहदा के हरम में दाखिल होंगे, जा चुके हैं वो फिर जाएं और जाकर अपनी आंखों से खुद देखें। जैसे ही बाबुल कबला पर आप जाएंगे जो सरकार का मेन गेट है, तो वहां पर एक आयत लिखी हुई आज भी, जो सूरह अंबिया की आयत नंबर 105 है। सूरह अंबिया की आयत नंबर 105 वो वहां पर लिखी हुई है। उसमें क्या है कि हमने अपने जमीन का वारिस साले लोगों को बनाया। सुभान अल्लाह, हमने अपनी जमीन का वारिस, तो पूरी की पूरी जमीन वक्फ है इमाम हुसैन के नाम। अरे जमीन पर रहना तो छोड़ दिए, जमीन पर चलना भी हराम है बगैर हुसैन। जमीन पर जो उनके हक में बोलेगा तो जमीन में वो उसकी तरफ से बोलेंगे। और कोई ऐसा नहीं है कि जिसको जमीन में जाना ना हो, ऐसा तो नहीं। मौत एक ऐसा सच है कि जिसका काम ही झूठ बोलना हो वो, यानी वो भी इसका कायल है कि एक दिन मौत आएगी भाई, तो मरना तो है नहीं, चाहे सच बोलकर चाहे झूठ बोलकर, ये आदमी को प्यार है। मगर हाँ ये जरूर है कि अगर हुसैन को मान रहा है तो शाकिर और हुसैन से इनकार कर रहा है तो काफिर। उन्हें कहा कौन सी रवायत में है? मैंने कहा रवायत में नहीं, आयत में है। उन्हें कहा आयत में? मैंने कहा जी हाँ। आयत में क्या है? सूरह अहज़ाब के अंदर क्या हुक्म है? इन्ना हदैना सबीला इम्मा शाकरा व इम्मा कफूरा। सबीले हिदायत बताना मेरा काम था, मैंने बना दिया। अगर तुम मेरे बनाए हुए हादी को मानोगे तो शाकिर, इनकार करोगे तो काफिर। अल्लाह ने दो रुक बात कही, यस या नो, अगर मान रहे हो तो शाकिर, इंकार कर रहे हो तो काफिर। इन्ना हदैना सबीला इम्मा शाकरा व इम्मा कफूरा। आदि बनाना मेरा काम है। अब सवाल ये पैदा होता है हिदायत के मुताल्लिक, नबी की एक हदीस आज भी सोने के हल्फों से जरिए अथर है हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम।
आवेदन। नबी ने क्या फरमाया कि इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा, हुसैन जो है वो चिराग हिदायत है। वाह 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 वाह, जिसको हिदायत चाहिए हो वो हुसैन के दर का कर। हालांकि नबी खुद हिदायत है, मगर वो ये फरमा रहे हैं सुभान अल्लाह कि हुसैन चिराग हिदायत है। इसका मकसद ये होता है कि नजात मिल सकती ही नहीं बगैर हुसैन। पूरा दीन जो है वो सरकार अमीर मोमिनीन की फिला पर और सरकार हुसैन मजलूम की हिमायत पर टिका हुआ है। आज तरह तरह की बातें कई लोग हमसे करते थे कि अलग का तस्करा कहां है कुरान में, ताबूत का जिक्र कहां है कुरान में, सुभान अल्लाह मजलिस का जिक्र कहां है कुरान में। तो आज हमारा भी उनसे ये सवाल है कि जो आप वजू कर रहे हैं गट्टे से कोहनी तक, ये कहां है कुरान का है? जो कलमा पढ़ रहे हैं नबी की नबूवत तक, ये कहां है कुरान में? भाई है तो दिखाए और नहीं है तो क्यों पढ़ रहे हैं भाई? सुभान अल्लाह। मसला ये है कि आज आदमी कहने को, एक तो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनका काम ही है सिर्फ एतराज करना, कुछ ऐसे होते हैं जिनको नहीं पता होता और कुछ को मालूम है, मगर मालूम होने के बाद भी वो कायल नहीं होना चाहते हैं भाई। एक मिजाज ये भी चल रहा है सुभान अल्लाह। तो अगर मालूम होने के बाद अगर कोई शख्स इनकार कर रहा है, उसका फैसला कुरान ने किया है सूरह नहल की आयत नंबर 82, सूरह नहल की आयत नंबर 82 के मान रहे हैं, जान रहे हैं कि हुसैन प्यासे थे मगर फिर भी बहस कर रहे हैं भाई, है कि नहीं? ये लानती है कि नहीं? बेशक। एक मौलवी नहीं सारे दुनिया के मौलवी लिखते हैं भाई, मगर हम तो बर्दाश्त करें। बुराई से क्या मतलब समझे नहीं, लानत से खाली हूं मैं बदला सूर्य हम से लेकर। हम कहते कि हम तो सब खाली इसके फायदे से खाली तारीफ की जाए, हम किसी को बुरा नहीं कहते थे। तो मैंने कहा आपको तो नमाज पढ़नी चाहिए भाई, मैंने कहा क्यों? मैंने कभी आपके कहा कि आप किसी को बुरा कहते नहीं, इसका मतलब नमाजी आपको नहीं पढ़ना चाहिए, अगर ये नमाज तो पढ़ते हैं। तो मैंने कहा नमाज में सूर्य हम पढ़ते होंगे, लेकिन यहाँ सूर्य हम तो तिलावत करते ही करते हैं, इसके बगैर कैसे हो सकती है नमाज? तो मैंने कहा सूरह हम का इख्तिताम कहां पर होता है भाई? उन्हें कहा गैरिल मग़ज़ूब। मैंने कहा फिर देखिए आपने बुरे को बुरा कहा, गैरिल मग़ज़ूब का मतलब ये होता है कि माबूद तू मुझे उनसे दूर रख के जिन पर तेरा ग़ज़ब ना निकला। सुभान अल्लाह। ये भी बात काबिल गौर है कि मौला अमीर मोमिनीन ने फरमाया कि अना नुक्ता तहतल बाब, मैं वो नुक्ता हूँ जो पे के नीचे दिए जाता है। पे के नीचे एक नुक्ता होता है और पे के नीचे तीन नुक्ते होते हैं। सुभान अल्लाह। पे के नीचे एक नुक्ता और पे के नीचे तीन नुक्ते। अब इतना वक्त नहीं है, बस ये मैं आपको बात उसके बाद बात को तमाम कर रहा हूँ। पे के नीचे एक नुक्ता और पे के नीचे तीन नुक्ते। मौला ने क्या फरमाया कि अना नुक्ता तो तहतल बाब, मैं वो नुक्ता हूँ जो पे के नीचे दिए जाता है और पे के नीचे कितने होते हैं? इनका तीन नुक्ते। सुभान अल्लाह। पूरे कुरान में कहीं पर पे नहीं है। पूरे कुरान में कहीं पर पे नहीं है। इसका मकसद क्या होता है? एक नुक्ता रखा कुरान के अंदर, तीन रखे कुरान के बाहर। यही हमारी शिकायत का जरिया है। एक जमाना था कि जिसमें लोग झूठ बोला करते थे, उनका पाप 25 लाख और 30 लाख, अगर बहुत ज्यादा कोई झूठ बोलता है तो 40 लाख से ऊपर झूठ बोल नहीं पाता कि हज में इतना बड़ा मजमा था। मगर जो लास्ट ईयर अरबाइन गुजरा है 2017 का, तो जना 10 नवंबर और 2013 का सूरज तो मेरा वही निकलेंगे था, वो तो मैंने खुद ही नहीं तुम आपको देखा। 2013 का बने तो जमाने में 7 करोड़ थे 2013 में, और जो लास्ट ईयर है वो 10 करोड़ के आसपास खबर है। तो मसला ये है कि जब से जमीन का फर्श बिछाया गया, जब से जमीन का फर्श बिछा
रुए जमीन पर इतना बड़ा मजमा हजार जातों का हुआ ही नहीं। मैंने कहा हजार ज्यादा क्या मतलब? मैंने कहा मैं नहीं कह रहा हूँ, हजरत इमाम जाफर सादिक हजरत ने फरमाया कि अल्लाह रोजे अरफात हाजियों से पहले नजर रहमत पकड़ता। किसी ने पूछा कि फरजंद रसूल ये क्यों? इमाम ने फरमाया चूंकि ज़ाहिर हुसैन में कोई खैर हलाली नहीं होता। अब आप समझे कि ज़ियारत कितना बड़ा शरफ है। आदमी को जो हयात दी गई है अकलमंद यह है कि वो हुसैन के हक में अपनी हर मिनट हर सेकंड गुजारे। हमें इसकी परवाह नहीं होती कि लोग उससे मस्जिद का वादा लें या न लें, परवाह या न परवाह, क्योंकि सरकार अमीर मोमिनीन के नाले ने पाक के सदके में सारे खर्चे मेरे सब वो पूरे कर देते हैं। ऐसा नहीं, क्योंकि हम ये समझते हैं कि मौत तो आना ही आना है, तो ताल्लुकात हमको अहले बैत से सही करना चाहिए। लोगों के लोगों के चक्कर में रहे तो लोग तो किसी के हुए ही नहीं आए। टाइम पर बात कर रहे हैं, अक्ल यही कहती है कि जबान खोले तो उनके हाथ में। बस बात को मैंने तमाम किया। वैसे आदमी उख्तियार है कि जो चाहे करे भाई, मगर हुसैन मजलूम है, मजबूर नहीं। अल्लाह आज शबे गम ना, हर मजलिस में आप हुसैन का पुरस्कार लेते उनके बेटों को, मगर आज हुसैन को पुरस्कार देना है उनके फरजंद अकबर का, अली इब्ने हुसैन। हाँ, मैंने कहा कि हुसैन बस आप रोने के लिए आमादा हो गए, क्योंकि हुसैन वो मजलूम है जिनको जालिमों ने करबला की वादी में अल्लाह कभी लाश उठाई कभी रो दी। आज शबे शहादत बीमार करबला है, ए हुसैन के बेटे के मातमदारों, हुसैन मजलूम आ गए। ए मेरे नाम पर रोने वालों, तुम उस पर रो रहे हो जिसको जालिमों ने करबला की वादी में बाजार गले में खारदार तो कमर में लंगर, हाथों में हथकड़ियां, पांव में पेटियां। अल्लाह जो लोग ज़ियारत कर रहे हैं वो मुझसे बेहतर जानते हैं। अल्लाह अकबर, बाजारे कूफा शाम करबला से काफिला, अल्लाह अकबर, कैसे इमाम आली मकाम ने तय किया होगा। इंसान से बताइए कि अहले बैत का घराना रहे, पहले हरम को सहारा रहा। अल्लाह अकबर।
इजाजत हासिल की बैत शरफ ऊपर पहुँचे चाहने वाले और कहा कि आका कब तक रोइएगा, बेचैन हो गए। कहा कि ये बताओ कि याकूब के कितने बेटे थे, कहा बारह। कहा कि ये बताओ बारह में कितने बैत हुए, कहा एक। कहा कि एक आंखों से ओझल हो गया, उसमें याकूब इतना रोए कि आंखों में सफेद हो गई आगे। अरे हमारे सामने एक दो बहन में खड़ा हुआ घर लूट दिया गया, अल्लाह अकबर। उसके बाद इमाम के चाहने वाले ने कहा कि सरकार शहादत तो आपकी मीराथ है, बस बल्ले तमाम हो रही है, हमारे आपके चाहते इमाम खड़े हो गए। कहा कि फिर इंसाफ ना किया, अरे शहादत मीराथ है, क्या ये भी
से किया।